अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। आज आपके सामने दोबारा से एयर कंडीशनर पे काम शुरू कर दिया हमने। इस दफ़ा जो मैं एयर कंडीशनर लेके आया हूं उस पे बिजली का ख़र्चा सिफर। कुछ लोग कह रहे थे जी हमें हाइब्रिड एसी बना के दें, कुछ लोग कह रहे थे जी हमें जो है वो ऐसा इन्वर्टर एसी बना के दें जिसमें बिजली का ख़र्चा आधा हो जाए। इसमें बिजली का ख़र्चा सिफर, यानी अब, और ये दिन रात चलेगा। अब इस वक्त हमने इस में डाला हुआ है फ्रेश वाटर, जिसको आप कहते हैं ज़मीनी पानी। तो उसका टेम्परेचर इस वक्त जो हमारे पास आ रहा है वो दिखा दें नाजरीन को। ये 26.2 डिग्री टेम्परेचर है। 26.2 डिग्री का पानी हम ज़मीन से हासिल करते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा 26.5 हो जाता है। तो उस टेम्परेचर पे जब पानी आता है तो हम उसको तजर्बा कर रहे थे कि उससे हवा कितनी ठंडी आएगी। तो आज इसी पे हम जो है एक छोटा सा डेमो तैयार करके आपको दिखा रहे हैं। बहुत जल्द आपको हमारा जो है वो एक एयर कंडीशनर ऐसा मिल जाएगा जो सिर्फ एक सोलर प्लेट पे चलेगा और उसका टेम्परेचर 27 डिग्री हवा का रहेगा और मुसलसल यही रहेगा। वो कभी भी ऊपर नीचे नहीं होगा। गर्मियों में वो एयर कंडीशनर होगा, सर्दियों में वो हीटर होगा और बहुत कंफर्टेबल टेम्परेचर होगा। यानी ऐसा नहीं होगा कि अंदर वो नमी कम कर दे जैसे कि एयर कंडीशनर करते हैं, अंदर से पानी सक करके तो बाहर गिरा देते हैं और अंदर नमी की कम हो जाती है। या फिर ये होता है कूलर, कि कूलर क्या करता है वो नमी और ऐड कर देता है और उससे हबस हो जाती है। तो वो कामयाब नहीं रहता, क्योंकि हमारे यहाँ पहले ही नमी हवा में बहुत ज़्यादा होती है। तो इस वजह से कूलर तो फेल हो जाते हैं, बल्कि कूलर तो जून में बढ़ जाते हैं। तो अब जो ये होगा इसमें नमी वही होगी जो बाहर इन्वायरमेंट में है, लेकिन ये जो हवा देगा वो 27 डिग्री पे देगा। 26, 27, 28 इस तीन के अंदर ही, यानी 26 भी हो सकता है, 27 भी, 28 भी। डिपेंड करता है कि आपकी जो सक्शन है या कमरे की जो लीकेज है वो कितनी है, या कमरे के अंदर हीट डेसिपेशन कितनी हो रही है। इस वक्त जो मेरे इस कमरे का टेम्परेचर है वो 40 डिग्री है। बाहर इस वक्त 44-45 डिग्री टेम्परेचर चल रहा है, जबकि कमरे के अंदर 40 है। और इसमें जो थर्मल वाटर है उसका टेम्परेचर 26.5 हो गया। ये देखें, क्योंकि मैं जब तक बना रहा था ये 26.5 डिग्री टेम्परेचर इस वक्त मौजूद है। अब हम इसको चलाएंगे और आप देखेंगे कि हवा का टेम्परेचर कितना है। और मैं सेंसर इसका निकाल रहा हूँ ताकि आपको हवा के टेम्परेचर का भी अंदाज़ा हो सके। जी, तो ये देखें, अब ये पंखा चल रहा है और इसकी हवा का टेम्परेचर 26.3 है। ये देखें, ज़रा करीब से दिखाएं भाई, आ रहा है। और ये पंखा मुसलसल चल रहा है और आप देखेंगे कि अगर 26.3 या 26.4 पे हवा आए तो एयर कंडीशनर की हमें इतना ही टेम्परेचर चाहिए होता है, हम 26 पे ही रखते हैं। तो इस तरीके से हम एयर कंडीशनर को मुफ्त चला सकते हैं बग़ैर किसी बड़े ख़र्चे के। ना कोई इन्वर्टर की ज़रूरत, ना कोई हाइब्रिड करवाने की ज़रूरत, ना कोई और काम करवाने की ज़रूरत। थोड़ा सा ख़र्चा और दिन रात चलेगा, क्योंकि ये जितनी करंट ले रहा है ये हमारी जो है एक सोलर प्लेट पे चल जाएगा।
क्योंकि इसमें कोई लंबी चौड़ी करंट की ज़रूरत नहीं होती, कोई बिजली की ज़रूरत नहीं है। रात को एक ट्यूबलर बैटरी लगाएं और ये दिन रात आपको 26 से 27 के दरमियान हवा का टेम्परेचर रखेगा। तो ये मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ी एक काविश है जो हमने आज सर कर ली है। लोग मुझे कह रहे थे जी हमारा हाइब्रिड कर दें, हमारा ये कर दें, तो मसला फिर बिजली का ही था। हम बिजली पे ही इक्तफा करते, कभी बिजली आती तो बंद हो जाता, कभी बिजली वो आती तो चल पड़ता, कभी जाती तो बंद हो जाता। तो इस तरीके से हमें मुसलसल वापडा पे इन्हिसार करना पड़ता। लेकिन इसमें आपका वापडा पे कोई इन्हिसार नहीं है। आप बेशक चलता छोड़ जाएं, ये खर्चा नहीं डालेगा आपको, आपके लंबे चौड़े बिजली के बिल नहीं डालेगा। ऊपर से नेट मीटरिंग बंद हो गई है। आपको पता है कि खबरें आ रही हैं कि नेट मीटरिंग बंद हो रही है। तो जब नेट मीटरिंग बंद हो जाएगी तो सोलर वालों को भी नुकसान होना शुरू हो जाएगा। तो बजाय इसके कि आप 3 लाख का इन्वर्टर लगवाते हैं और इतना बड़ा सोलर पैनल लगवाते हैं, 4 प्लेटें लगवाएं, एसी के लिए 1 प्लेट एसी को रिजर्व कर दें, बाकी 3 से पूरा सिस्टम घर का चलाएं, फ्रिज वगैरह जो भी है वो उससे चला लें और इस तरीके से वापडा से जान छुड़ा लें। फिर ना कहना कि खबर ना हुई। आज ही हमारे से रब्ता करें, विद इन कपल ऑफ वीक्स हम ये मार्केट में लॉन्च करने वाले हैं। एक्सपेरिमेंट हमारा कामयाब हो चुका है, आपके सामने है और हम इसको आपके लिए स्पेशली बहुत जल्द दिन रात काविश करके इसका डिज़ाइनिंग करें और वो बड़ा खूबसूरत होगा। ये सिर्फ डेमो के लिए आपको हमने ये दिखाया है कि कैसे ये काम करता है। अब मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके।